दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं पानी पूरी चैलेंज। ये हमारा पानी पूरी का खट्टा मीठा पानी, ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है, बहुत ही खट्टा मीठा लगता है। ये हमारा गोलगप्पा, ये गोलगप्पा है। और ये हमारा पानी पूरी का मसाला। यहाँ मैंने थोड़ी सी पापड़ी मंगा ली है। तो अब हम इसे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसे ऐसे छोटा सा छेद कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे अपने पानी पूरी का मसाला अपने गोलगप्पे के ऊपर। और ये हमारा